को बढ़ाते हैं। बथुआ की सब्जी वजन कम करने के लिए बहुत अच्छी होती है क्योंकि इसमें कैलोरीज बहुत कम होती हैं और फाइबर अधिक होता है। बथुआ की सब्जी खाने से बॉडी में इन्फ्लामेशन कम होती है। अगर आपके शरीर पर किसी भी तरह की सूजन है तो बथुआ की सब्जी खाने से ठीक होती है, जैसे घुटनों की सूजन या कोई चोट लगने पर सूजन। बथुआ की सब्जी हड्डियों के लिए बहुत अच्छी होती है क्योंकि इसमें कैल्शियम होता है। बथुआ की सब्जी खाने से ब्रेन फंक्शन इंप्रूव होता है, यानी आपका दिमाग तेज होता है क्योंकि इसमें विटामिन के होता है। तो इस पुरानी सब्जी को हल्के में ना लें। आजकल शहरों के